वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स। हमारे बजीज़ के ये दोनों चिक्स बाहर आ चुके हैं और ये पेयर दोबारा ब्रीडिंग में भी आ गया है। और ये दोनों चिक्स हमारे माशाल्लाह तंदुरुस्त हैं और अंडर साइज़ के चिक्स हैं। और बजीज़ की फ़ीमेल ने ये 2 एग ले भी कर दिए हैं। और आप भी जल्दी सब्सक्राइब और लाइक कर दें ताकि मैं आपके लिए नई वीडियोस बनाकर आपको दिखा सकूं।